हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए, द रोल ऑफ स्पेशल इंक्वायरी कमेटी ऑफ पार्लियामेंट। तो ये स्पेशल इंक्वायरी कमेटीज क्या है, स्पेशल इंक्वायरी SICs क्या है। द एथिक्स कमेटी ऑफ द लोकसभा इज बिलीव टू हैव रिकमेंडेड द एक्सपल्शन ऑफ द तृणमूल कांग्रेस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट महुआ मोइत्रा फ्रॉम द लोकसभा फॉर हर अनएथिकल कंडक्ट एंड ब्रीच ऑफ प्रिविलेजेस। दिस फॉलोज द एथिक्स कमेटी एग्जामिनिंग her the complaint which accused her of asking question to target a business house at the behest of a businessman in exchange for cash. She was also accused of sharing her login credential with the businessman. तो मतलब उन्होंने कोई अपने लोकसभा के credentials शेयर किए थे बिजनेसमैन के साथ और उनसे पैसा लिए थे किसी दूसरे बिजनेसमैन को टारगेट करने के लिए। What is the role of ethics committee? रोल क्या है इस एथिक्स कमेटी का? The ethics committee was constituted in 2000 to oversee the moral and ethical conduct of member and examine cases of unethical conduct referred to it. The committee examines complaint filed against member of the house by other members, outsiders though a member, or referred by the speaker. The committee makes a prima facie inquiry before deciding to examine a complaint and present its report to the speaker, who places it before the house for consideration. It must be noted that the unethical is not defined. It left to committee to decide whether any act is unethical or not. In 2007, the MP accompanying his close female companion, impersonating her as his wife, was considered unethical by committee. It recommended suspension of the MP from 30 sitting in of the house. तो मतलब 2007 में कोई अपने फीमेल कंपेनियन को अपनी वाइफ की तरह ट्रीट कर रहा था तो उसको इन्होंने अनएथिकल माना था। बिल्कुल अनएथिकल बात है, आप किसी को भी ऐसे नहीं ट्रीट कर सकते। व्हाट आर प्रिविलेजेस कमिटी? अब प्रिविलेजेस कमिटी क्या है, देखिए, द प्रिविलेजेस कमिटी और स्पेशल इंक्वायरी कमिटी एग्जामिन्स द मोर सीरियस एक्यूजेशंस अगेंस्ट अ मेंबर। इन 1951 अ स्पेशल कमिटी फाउंड अ मेंबर गिल्टी ऑफ प्रमोटिंग अ बिजनेस इंटरेस्ट बाय putting question in return for financial benefits. It was again a special committee that inquired into a cash for query scam of 2005 where 10 MP of Lok Sabha were recommended for expulsion. Is an expulsion constitutional? The constitution under article 101 lists down the grounds for vacation of seats or by MP. It includes voluntary resignation, disqualification and continuous absence from the house for 60 sittings. Expulsion is not mentioned explicitly in the constitution. ये mention नहीं है। However, the Supreme Court has provided conflicting judgments in this regard. In Raja Ram Pal versus Honorable Speaker 2007, it upheld that the power of Parliament to expel its member for breach of privileges by interpreting Article 101 to include expulsion as a ground. But in Amarinder Singh versus a Special Committee Punjab Vidhan Sabha 2010, the Supreme Court held that expulsion by the State Assembly as unconstitutional. It held that the scenarios would frustrate the objectives of the parliamentary democracy. How to reconcile privileges of the House and democratic representation? The allegation of cash for query against Mahua Moitra are serious in nature. However, can expulsion for such action be viewed as disproportionate punishment? Further, the citizen of the constituency would be left without a representative till next elections or a by-election. The privileges of the house developed in medieval Britain to protect the House of Commons from an authoritarian king. It is important to preserve the dignity and privilege of the house. It is equally imperative, if not more in modern democracy, to ensure the democratic representation is not prejudiced or for political reason. It must be noted that the parliamentary committee proceedings are not as detailed as judicial cases that is conducted as per the Evidence Act. Even in this case, the ethics committee is believed to have recommended legal inquiry and the CBI has already registered a preliminary inquiry. It would be prudent to set up fast-track courts to conduct trial of such cases in a time-bound manner of say 60 days. If they are convicted in such a trial, it would result in their disqualification under the Representation of People Act 1951. Otherwise, they should continue to be member of the House.
तो ये था आर्टिकल, काफ़ी इम्पोर्टेंट, काफ़ी बड़ा आर्टिकल है, ठीक है। सबसे पहली चीज़, जस्ट अ सेकेंड, इसमें सबसे पहली चीज़ हमें पता होना चाहिए अनएथिकल कंडक्ट क्या होता है। कहीं पे मेंशन है? नहीं, मेंशन नहीं है, ठीक है। ब्रीच ऑफ प्रिविलेजेस, अनएथिकल कंडक्ट, ये है किसने किया? अभी महुआ मोइत्रा ने किया है। इन्होंने किसी एक बिजनेसमैन से पैसा लेके दूसरे बिजनेस सॉरी दूसरे बिजनेसमैन के ऊपर एक्यूजेशंस लगाए हैं और अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स शेयर किए हैं। ये एथिक्स कमेटी है आपकी, ठीक है। 2000 में ये एथिक्स कमेटी आई थी मॉरल एंड एथिकल कंडक्ट ऑफ मेंबर को एग्जामिन करने के लिए, ठीक है। और कोई भी अनएथिकल जो इसको कंप्लेन रेज करेगा उसको एग्जामिन करेगी ये। स्पीकर भी रेज कर सकता है, मेंबर भी कर सकता है, आउटसाइडर थ्रू वो मेंबर भी कर सकता है। तो कौन कौन कर सकता है एथिक्स कमेटी को? अगर मैं एथिक्स कमेटी, तो मेंबर कर सकता है, स्पीकर कर सकता है, क्या कंप्लेन, और आउटसाइडर थ्रू मेंबर कर सकता है। तो मैं जाके कोई मेंबर से बोलूं भाई मुझको ये कंप्लेन रेस करवाना है, ये चीज़ गलत लग रहा है मुझको, अच्छे होंगे सुन लेंगे, नहीं तो पता नहीं। कमिटी मेक अ प्राइम ऑफ ऐसे इंक्वायरी बिफोर एग्जामिनिंग, तो ये पूरा एग्जामिन करने से पहले, आपको रिपोर्ट रखने से पहले स्पीकर के सामने एग्जामिन करती है। रिपोर्ट किसके सामने रखते हैं? स्पीकर के सामने। अनएथिकल जो वर्ड है इसमें डिफाइन नहीं है। 2007 में एक एमपी अपनी कंपेनियन फीमेल को हाउसवाइफ की तरह ट्रीट कर रहे थे, उसको इन्होंने अनएथिकल बोला था, वैसे डिफाइन नहीं है। प्रिविलेज कमेटी क्या है? ये इंक्वायरी कमेटी है, मोर सीरियस एक्यूजेशन अगर कुछ लगे तो उसके लिए। ये 1951 में स्पेशल कमेटी बनी थी, ठीक है। अगर कोई मोर सीरियस एक्यूजेशन है तो वो एथिकल के पास नहीं जाएगी, प्रिविलेजेस कमेटी के पास जाएगी, ठीक है। कैश और क्वेरी स्कैम 2005, 10 एमपी लोकसभा वर्क, तो ये सारी ऐसे हैं। एक्सपल्शन क्या है? एक्सपल्शन कॉन्स्टिट्यूशनल है, तो आर्टिकल 101 में आप देखिए ग्राउंड्स ऑफ वैकेशन ऑफ सीट क्या दिया है, रेजिग्नेशन कोई रिजाइन करे, डिसक्वालिफिकेशन किसी को डिसक्वालीफाई किया जाए और 60 सिटिंग्स तक वो बिना बताए गायब रहे तो उसको वैकेंट माना जाएगा सीट को, ठीक है। पर सुप्रीम कोर्ट ने देखो दो जगह, एक आपके ऑनरेबल स्पीकर के केस में बोला है कि एक्सपल्शन ग्राउंड हो सकता है, आर्टिकल 110 में पार्लियामेंट निकाल सकती है, और उसी में दूसरी जगह बोला है कि एक्सपल्शन स्टेट असेंबली नहीं कर सकती। मतलब पार्लियामेंट एक्सपल्शन कौन कर सकता है? अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो पार्लियामेंट कर सकता है पर स्टेट असेंबली नहीं कर सकती, ठीक है। पार्लियामेंट कर सकता है, स्टेट असेंबली नहीं कर सकती। तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल बता दिया इस केस में, पर आप देखिए दूसरे अमरिंदर सिंह वर्सेस स्पेशल कमेटी में स्पेशल इसको नहीं बताया, यहाँ पे अप्रूव कर दिया। कैश फॉर क्वेरी मोहिना मित्रा, इसका ये जो भी चल रहा है चलने दो, इस एक्ट के थ्रू ये जुडिशियल केसेस की तरह नहीं होते, ये बहुत नॉर्मली किए जाते हैं। अगर डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा तो अंडर रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट इनका डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा अगर इनको कन्विक्टेड पाया जाता है, और आरपीए एक्ट ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन आते हैं, ये देखने हैं। बाकी हमने एथिक्स कमेटी देख ली, एक्सपल्शन देख लिया, आरपीए एक्ट देख लिया, और ये दो राजा राम पाल वर्सेस ऑनरेबल स्पीकर, अमरिंदर सिंह स्पेशल कमेटी पंजाब विधानसभा ये देख लिया, और प्रिविलेजेस कमेटी देख ली, ये मोर सीरियस और हीनियस क्राइम्स के लिए। इंक्वायरी कमेटी एग्जामिनिंग मोर सीरियस एक्यूजेशन अगेंस्ट अ मेंबर, स्पेशल कमेटी फाउंड अ मेंबर गिल्टी ऑफ प्रमोटिंग, ठीक है। ये मतलब ये नॉर्मल कुछ छोटा मोटा आप छेड़छाड़ कर रहे हो, ये कुछ बड़े चीज़ों के लिए आपने कुछ बड़ा ही कर दिया, ये होगा छोटे मोटे कांड के लिए, ये हो गया बड़े कांड के लिए, ठीक है। तो ये था इस आर्टिकल में, ये हमें ध्यान रखना है। सो थैंक यू गाइज, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स, थैंक यू।